प्रिया जी आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान सुनिएगा। शायरी के अगर एक लाइन भी अच्छा लगेगा तो ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मोहब्बत की हवा जिस्म की दवा बन गई, मोहब्बत की हवा जिस्म की दवा बन गई, दूरी आपकी मेरी चाहत की सज़ा बन गई। कैसे भूलूँ आपको एक पल के लिए, कैसे भूलूँ आपको एक पल के लिए, आपकी याद हमारे जीने की वजह बन गई, आपकी याद हमारे जीने की वजह बन गई।